चिन्मय प्रथमे हेडलाइंस आसंता काली उपनिर्वाचन वोट गणति सकाळ 8:00 पोस्टल बालाट गणति 8:30 ईवीएम कोविड नियम पालन सह वोट गणति मुख्य निर्वाचन कमिशनर को सूचना। ओडिशा रे स्थापन हेउ आउ 5 विमान बंदर केन्द्र बेसामरिक विमान मंत्री हरदीप सिंह पुरी को चिट्ठी लिखिले 3 सामाजिक संगठन राज्यपाल माध्यम रे पत्र लिखि एयरपोर्ट स्थापन पर निवेदन। एसआरसी गाइडलाइन अनुजाई कटक हेबो काली पूजा सुरक्षा पर मुतयन हेबे 15 प्लाटून पुलिस सह 50 ऑफिसर विभिन्न स्थान में रहिबो एडपोस्ट। पुरी रे बढ़ुची धला जोहर कारोबार 257 ग्रामर ब्राउन सुगार जबत कला कुंभारपड़ा पुलिस जने दंपति समेत 5 जन गिरफ। सेपटे पुरी जिला सोमनाथपुर छक 298 ब्राउन सुगार जबत। कांग्रेस क्षति बंच यात्रा भुवनेश्वर कटक अभिमुखे ट्राक्टर रे चेला कुमार समेत कांग्रेस नेता यात्रा सेपटे घेरिले विरोधी बीजेपी कहला देशवासी जाणिले कांग्रेस मिथ्य डीआरए पड़ी हुई 3 ओएसएपी जवान गुरुतर भद्रक जिला पुणा बजार अंचल अघटन बेले अग्निकाण्ड कारण अस्पष्ट गुरुतर जवान को मेडिकल भर्ती। राज्य में पुणि 16 मुंडरेला महामारी मोट करोना जनित मृत्यु संख्या 1441 को वृद्धि आज 1219 नुआ आक्रांत चिन्हट क्वारंटीन 708 लोकाल केस 511 बालेश्वर सर्वाधिक 107 पॉजिटिव। एथर संपूर्ण खबर कांग्रेस रो क्षति बंचाओ यात्रा भुवनेश्वर कांग्रेस भवन रो यात्रा बाहरी कटक प्रभारी चेला कुमार को समेत पीसीसी सभापति निरंजन पटनायक विधायक सुरेश राउतराय प्रमुख वरिष्ठ नेता माने कटक अभिमुखे यात्रा करुछन्ते। कटक रे आज ट्राक्टर यात्रा शेष होबाकु थिबा बेले सरकार को एक कृषि और कृषक मारण नियम विरोध में गाँ गाँ में आंदोलन पर कांग्रेस व्यापक प्रस्तुति करेस प्रभारी चेला कुमार। सेपटे कांग्रेस आंदोलन उपर प्रतिक्रिया रखी उभय बीजेपी और कांग्रेस। राज्य बीजेपी साधारण संपादक पृथ्वीराज हरिचंदन कहते कांग्रेस मिछ प्रतिवाद को देशवासी जाणिले कंट्राक्ट फार्मिंग ना वर्तमान सीधा सड़क नजर पकाइबा चेला कुमार को सांबादिक सम्मेलन ऊपर। ग्रीन रेवोल्यूशन दैट हैज ब्रॉट इंडिया इनटू सेल्फ रिलायंट इन द फूड फॉर द पीपल एर्लियर एज मेनी ऑफ देम मे नॉट अवेयर नाउ all the youngsters may not aware about it the country was totally dependent on America for our day to day food when Indiraji took a decision to strengthen the country's defense when she wants to test the atomic sector immediately in America New York Times has written an article about that the country which is not in a position to provide one time meal to the people but they are trying to strengthen their atomic base the message has came to Indiraji immediately she took a decision we are not a slave to any country I will prove this country to be a self reliant in food with that vision and mission she has brought the green revolution and white revolution in this country and because of that only today the india is self reliant not only self reliant we have a surplus of food act thing and we are exporting food grains to the foreign countries we congress party to financially strengthen the farmers we have established the agricultural oriented nabard bank in Cuttack I am now today we are all proudly sitting in the Cuttack Pandit Nehruji established a Indian Institute of Research Management course in the rice that institute was established in Cuttack in 1960s itself
With all these things, we have strengthened the country. The irrigation projects, Hirakud, Rangoli, Upper Indrapati, Lower Indrapati, and Swarnarekha projects. All these mega projects, along with more than 12 other irrigation projects, were established at the time of the Congress regime. But very sad to say, in the last 21 years of BJD government, Naveen Patnaik's regime, not even a single irrigation project has been established in this state. They are engaged only in ruining the state, looting the state. They cannot point out one development project in this state, whether it, not only in irrigation sector, whether it is a hydropower or any development aspect. Today, Orissa is there, means it is all because of the development and projects established by the Congress governments. We, the Congress, when we were in the government, central, at the UPA time, to help the farmers, to give a relief to the farmers, we have waived 74,000 crore rupees for the crores of the farmers' debt. After that, people should recollect the old memories. Farmers in thousands, in months together, that sat in front of the Chandar Mandir in Delhi. But the Prime Minister Narendra Modi could not able to. What is the exact requirement now? Because the Rural Party. Today's this tractor rally is to protest against the agricultural laws brought by the Narendra Modi government. As I mentioned, it is a totally an anti-farmers issue. Because see, when Pandit Nehruji developed the country's irrigation dams, all these projects, that time to streamline the agricultural produce, whatever the farmers has produced, it to reach to every citizen of this country, we have established the procurement process, storing process, and distribution process. For that purpose only, we have established that Food Corporation of India. And also, across the country, many places that mandis we have established it. But today, the government has brought a legislation that will totally wind up the mandis in the grams, in the town levels. The big corporate companies, they will make a contract agreement with the small farmers, those who have land of half acres, 1 acre or 2 acres like that. In the beginning, they will give some money. They will tempt the farmers. After receiving the money, the farmers will be forced to accept whatever the condition the corporate companies is to put on them. So finally, one day will come when the farmers would not be able to repay their loans. They will be forced to surrender their land holdings to the corporate companies. So this is the most dangerous part we are visualizing one. And another is the MSP, the minimum supportive price. That minimum supportive price was given to the farmers by the Congress government to rescue the farmers at the time of the distress, any natural calamity or any unnatural things has happened, then to rescue the farmers, we have started given the minimum supportive price right from 1964 till almost for more than 55-60 years.
that minimum supportive price was only helped the farmers in many occasions. Today in the problem, in this bill, they have not mentioned even a one line about the minimum supportive price. They are addressing only in the public platforms. If they are so particular about the minimum supportive price, they could have mentioned it in the law. It would have given a guarantee for the farmers. It is not there. That is the reason Congress President Sonia Ji has given direction to the Congress government. And the Congress government in Punjab, they brought a bill in the Punjab Assembly that to protect the farmers against the attachment of the farm, their land, up to 2.5 acres in any recovery proceedings by the court also. If anybody purchase their agricultural produce below the minimum supportive price, then that person will be put in jail not less than 3 years along with a fine. That is the Congress government in Punjab has brought a bill in the assembly. So I request the government, BJD government in the state of Orissa, if you are pro-farmer, if you want to help the farmer, you take a lead along with the Congress direction. What Congress government has done in Punjab, you take it as a model, this thing, and you also bring the bill in the assembly so that the farmers of the Orissa would be able to withstand their land holdings. Of course. Yeah, sure. This is the first, I don't know, we had a tractor rally in Balasor 1 month before, and this is the second rally. Very soon, across the state, we will have many rallies like that. Sir, do you believe that the first types of rally can impact to the people and change the mind and they will accept the Congress? See, this is, I have told, this is not the people to accept. This is not for that. This is to safeguard the interests of the farmers. Congress party was always with the farmers. Congress party is with the farmers. We will be with the farmers. So these rallies are only to safeguard the interests of the farmers. So by-election result will be declared tomorrow. आपण देखुथिले कटकरो सीधा सळख दृश्य कांग्रेस प्रभारी चेल्ला कुमार वर्तमान सांबादिक सम्मेलन करछंती एवं सांबादिक सम्मेलन रे से कृषक मानकर समस्या उपरे कहिछंती एवं कांग्रेस शासन रे थिबा बळे जहां सब कृषक मानक पई करथिला वर्तमान रो सरकार ता करि बारे कोठी ना कोठी विफल होतिया मध्ये कहि से सरकार को घेरिछंती आसे परवर्ती खबर को आसंता काली उपनिर्वाचन वोट गणती सकाळ 8टा रु आरंभ हेबो वोट गणना प्रथमे पोस्टल बालाट गणना करा जिवो यहा परे 8टा 30 रु ईवीएम गणती करा जिवो एने मुख्य निर्वाचन सुशील कुमार लोहानी सूचना देखते गणती केन्द्र में त्रिसुरक्षा व्यवस्था करोड गाइडलाइन सह भोट गणना होहे 110 अधिकारी 57 माइक्रो ऑब्जर्वर स्थिति उपर नजर रखिए भोट फलाफल सूचना स्वतंत्र डिस्प्ले व्यवस्था कर उपनिर्वाचन मतगणना कार्य हम मतगणना पाई जे जे प्रस्तुति करने कथा सब प्रस्तुति जिला प्रशासन तरफ हो सारी काउंटिंग 8टा बड़े आरंभ हम काउंटिंग अरेंजमेंट कलेक्ट्रेट कैंपस बालेश्वर रे बालेश्वर सदर पाई एवं एसबीएम कॉलेज जगत सिंहपुर रे 38 तीर्तल असेंबली कंस्टिट्यूएंसी पाई हो जेहेतु कोविड सिचुएशन अच्छी कोविड सिचुएशन केतेटा स्वतंत्र व्यवस्था कराई काउंटिंग सेफली करिवा पाई सीडीएस परीक्षा रे सफलता पाई अदिति परिडा को शुभेच्छा जणाइले केन्द्र मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान एने ट्वीट जरिया रे केन्द्र मंत्री कहिसेंती जे अदिति राज्य रे प्रथम महिला जे की एही सफलता पाइछेंती एहा सह तांकर उज्जवल भविष्य कामना करिसेंती केन्द्र मंत्री ओडिशारे आउ पांचोटी एयरपोर्ट पाई विभिन्न सामाजिक संगठन पक्षरु राज्यपालंक जरिया रे केन्द्र बेसामरिक विमान मंत्री हरदीप सिंह पुरी को चिट्ठी
रही। उड़ान योजन ओडिशा को तीनोटी विमान बंदर स्थापना पर केन्द्र अनुमति देता बेले ब्रह्मपुर रंगेईलुंडा पारादीप जाजपुर बारिपदा और पुरी कोणार्क एयरपोर्ट खोल जाऊ संगठन पक्ष दावी होती। ओडिशा नागरिक समाज आम जनता अधिकार और मुंबई ओडिशा यूथ आसोसीएसन पक्ष दावी कर पुरी जिले में बढ़ुची धला जहर कारबार 257 ग्राम रो ब्राउन सुगार जबत कला कुंभारपड़ा पुलिस जड़े दंपति समेत पांच जन को गिरफ्त कर कोर्ट चालाण कर गिरफ व्यक्ति हेले पुरी नरेन्द्र कोण मंगला साहिर रविचरण महांती और पत्नी लक्ष्मी देई रामिनी मल्लिक गंजाम लोकनाथपुर संग्राम केशरी विश्वई ब्रह्मपुर बड़बजार गेट बजार कलोनी शिवानंद बेहरा से गोटे कार गोटे मोटरसाइकेल जबत करने गिरफ्त कर कोर्ट चालाण कर गतकाली चंदनपुर थाना पुलिस 273 ग्राम ब्राउन सुगार जबत कर जड़े महिला चारज को गिरफ्त करते सहीपर पुरी जिला सोमनाथपुर छक जबत हो 298 ग्राम ब्राउन सुगार घटन छजन को गिरफ्त कर गिरफ अभियुक्त मैंने बालेश्वर जलेश्वर ब्राउन सुगार काकटपुर अस्तरंगु सप्लाय करते गिरफ अभियुक्त मैंने जलेश्वर मुना ओरफ मीर राहतल्ली रोशन पुरी बासली साहि अंचल अक्षय भई सीबीची अंचल ज्योतिरंजन महांत काकटपुर अंचल बासुदेव भई मंगू ओरफ राजकिशोर स्वई पुरी को देशर सर्वस्वच्छ सहर भाव परिगणित करने सहरवासी सहयोग में चली मो धाम मो गर्भ अभियान यह एक दीर्घ मियादी योजना होता बेले सहर को स्वच्छ रखापी शंकराचार्य गजपति और पुरी जिलापाल वीडियो बार्ता जारी करते जिलापाल बलवंत सिंह खोद निजे पर लोके आवर्जनार पृथकीकरण कर स्वच्छ सवारी गाड़ी में पकाऊँ चारिधाम भितर श्रीक्षेत्र श्रेष्ठधाम होवर यार पवित्र मटी को अलिया छुईवाक दिजा हजार हजार पूरीवासी शपथ नहीं श्रीमंदिर पर्यंत चारिआड़े फनीर प्रकोप दृष्टिभूत होता किंतु यही विपद समय रे मो भली सब पुरीवासी माने एकमना होई आगे आसते हाथ में हाथ मिलाई पुणी गढ़ी तोली आम पुरी को आई मु गर्वित खाली सहर ही नुह लक्ष लक्ष तीर्थयात्री आ पर्यटकों आकर्षण केन्द्रस्थल समुद्र बेलाभूमि को सफा करने आम प्रशासन शुभारंभ कर विश्वर सबुठारु बड़ बेलाभूमि सफेई अभियान छटे कर्मचारी को पुनः निजुक्ति दाबी रे सेसु मीटर रीडिंग और बिल कलेक्शन कर्मचारी संघ पक्षर आज सेसु मुख्य कार्यालय सम्मुखें विक्षोभ प्रदर्शन कर संघर अभियोग अनुजाई सेसु बिक्री परे दायित्व नेबा परे छटे कर्मचारी को पुनः निजुक्ति और सेमान समस्या समाधान बोली पुरी जिला श्रम अधिकारी निकट में लिखित प्रतिश्रुति देते कि आज पर्यंत 19 जन छटे कर्मचारी को एपर्यंत पुनः निजुक्ति दि जाए ना एपरिकी विद्युत बिल बंटन आदाय करुवा कर्मचारी को ओडिशा सरकार द्वारा निर्धारित सर्वनिम्न मजूरी दि जाऊना कि फोनी टंका एपर्यंत मिले ना तेणु यार प्रतिवाद में संघ पक्षर आज विक्षोभ प्रदर्शन कर दावी पूरण ना आसंता सेसु कार्यालय सम्मुखें आत्माहुति देवे संघ धारणा साधारण संपादक चेतावनी देखते सरपंचों नाँ मिथ्या अभियोग को विरोध कर डीसीपी कार्यालय घेराव रघुनाथपुर पंचायत सरपंच को फसाइबा आज गांव दुईज महिला नंदनकानन थाना एतला देते तेज शताधिक महिला अभियोग को विरोध करने घटनार तदंत डीसीपी द्वारस्थ होते कमला हेरिस आमेरिका उपराष्ट्रपति होगापर भारत में रोकता मामू डॉक्टर बालचरण गोपाल प्रतिक्रिया रखिंट वाणिज्य विजय से खुशी खुशी व्यक्त करते कमला राजनीति में बहुत आगक जीवे एने आम प्रतिनिधि गगन विश्वाल मामू आलोचना करते तेज आसतु देखा कौन रही प्रतिक्रिया जो कमला जब जीता था ना सबसे महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंस क्या बोलते हैं पता नहीं हिंदी में इम्पोर्टेंस अमेरिका के लिए क्योंकि वहाँ अमेरिका में पहले 4 साल से ऐसा हो रहा था
ये ब्लैक लाइव्स मैटर, कोरोना वायरस सब सोसाइटी को ब्रेक कर रहा था। अभी बाइडन और कमला उनको साथ लाना चाहिए, तो ये बहुत अच्छा चीज़ है। दूसरा है जो अमेरिकन इंडियंस, इंडिया जो इंडिया के परिवार जो हैं और आफ्रो अमेरिकन हैं, उनको सब अभी थोड़ा कॉन्फिडेंस आ गया कि वो भी एक दिन वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट हो सकते हैं। इसी वास्ते उसने बोला था, मैं पहले हूँ और मैं लास्ट नहीं हूँ। सो अभी तक जो इंडियंस थे बिजनेस में, सिलिकॉन वैली कंप्यूटर्स में, यूनिवर्सिटीज़ में सबसे ऊंचा पोजीशन गए। ऑलरेडी बहुत यूनिवर्सिटीज़ में इंडियन प्रोफेसर बहुत ज़्यादा है, सिलिकॉन वैली में इंडियंस है, मगर पॉलिटिक्स में बहुत लोग नहीं थे। अभी वो भी पॉलिटिक्स में आना शुरू कर देंगे, वो बहुत अच्छा है। जिले लापंगा अंचल में मातिले हावे लुटेरा, अभिनव ढंग से लुट करुछंती दुर्बृत्त। बुला सदईपाड़ी अंचल चिन्मय प्रसाद नामक जने युवक घर को फेरुवा बेले चारिजण दुर्बृत्त आक्रमण करने लुट करते। चिन्मय को मेडिकल में भर्ती करा बेले पुलिस घटनार छानबीन कर। तीन चार्टा दुर्बृत्त जेन लपंगा क्रॉस करके आर्यन इस्पात जेन कारखाना अच्छे तार आगे मैंने तार के धरिकी घिचीदे आई से जगार जाऊला घिचीदे मुझे से जगह पड़गली मैंने रक्ताक्त अवस्था ब्लड भी बहुत बाहर मैंने पड़ी थी से टाइम से मैंने पाके भी आसते लुटपाट करवार लगे मैंने स्थानीय लोक पाखे थे आसिक मत हेल्प कले आउ मत मेडिकल ट्रीटमेंट सार माने भी आसले आम ऑफिसर ऑफिशियल सार माने भी आसले ट्रीटमेंट कराले बोली बचले किंतु हे जगहटा बहुत सुनसान रोचे भी केयरफुली समस्ते जीवा आसवा करवार कथा पुलिस प्रशासन भी टे ध्यान देवार कथा से जगह रे। संबलपुर क्षेत्रराजपुर थाना अंचल दुईट स्थान में जुआ आड्डा उपर चढ़ाऊ कर नौ जन जुआड़ी को पुलिस गिरफ्त कर। बंगापड़ा जुआ आड्डा जुआ खेला चली विश्वस्त सूत्र पुलिस खबर पाई चढ़ाऊ कर। पुलिस एक मामला रुजु कर पंकपड़ार पापलोलु दास ओरफ छोटा डन चंदन नगर आकाश दास और बंगापड़ार मंटू दास को गिरफ्त कर। नगद 1120 टंका और 52 तास कार्ड जबत कर। मामलें पुलिस बंगापड़ार जुआ आड्डा उपर चढ़ाऊ कर छह जन जुआड़ी धरी। गिरफ जुआड़ी माने हेले बंगापड़ार बोली जमापड़ी। जुआड़ी ठारु नगद 10,400 टंका समेत 52 तास कार्ड जबत कर पुलिस। स्वच्छ पीवा पानी मिलूनथिबारु रायगढ़ जिला मुनिगुड़ा ब्लॉक पात्रगुड़ा पंचायत कार्यालय सम्मुखें लोकंक धारणा। दीर्घ वर्ष हेबा अंचल में पानी जल समस्या लागि रहिथिबा बेले समस्या को नहीं ग्रामवासी प्रशासन को लिखित माध्यम से जनाइथिले। हेले प्रशासन न शुणिबारु आज अंचलवासी धारणा बसिथिबा देखिबाकु मिलिछि। अन्यपटे गाँव में दुई दुईटी नलकूप थिले सुधा सेगुडीकु खराब होइ जाइछि, जहाँफलर स्थानीय लोके बहु असुविधार सम्मुखीन होइछन्ते। बालेश्वर जिला 16 नंबर जातीय राजपथ सेरगड़ टोलगेट निकट रु 100 ऊर्ध गोरु को पुलिस उद्धार कर। चारिट ट्रक और गोटे पिकअप गोरु मान बैन भाव चलाण कर। खबर पाई भद्रकु बालेश्वर जाता चारिट ट्रक और गोटे पिकअप भ्यान चढ़ाव करते खंतापड़ा थाना आईआईसी और सेरगड़ फांडी अधिकारी। बलांगीर जिला रेंगाली ठारे 11 दादन श्रमिकों को उद्धार कर खपराखोल पुलिस। अन्य राज्य को यह दादन श्रमिक को चालाण कर। उद्धार श्रमिक मानों मध्य सापमुंड गांव दुईज रेंगाली गांव 9 जन अच्छा श्रमिक मानक कंटाबांझीर किशोर शर्मा हैदराबाद ने समय गाड़ी को अटकई पुलिस। तेज एक मामला रुजु कर पुलिस दादन सरदार को गिरफ्त कर कोर्ट चालाण कर।
ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲା ପାଟଣାଗଡ଼ ଉପଖଣ୍ଡର ଖପ୍ରାଖଲ ବ୍ଲକ ଜୁରିଆ ସ୍ଥିତ ଲୁହାସିଙ୍ଗା କୃଷି ସମବାୟ ସମିତିରେ ଖାଲି ପଡ଼ିଛି ସମ୍ପାଦକ ପଦବୀ। ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲାର ଅଗ୍ରଣୀ ସମିତି ଓ ଖପ୍ରାଖଲ ବ୍ଲକର ସର୍ବବୃହତ ସେବା ସମିତି ହୋଇଥିଲେ ମଧ୍ୟ ପଦବୀ ଖାଲି ପଡ଼ିଥିବାରୁ ଚାଷୀମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଅସନ୍ତୋଷ ଦେଖାଦେଇଛି। ସମବାୟ ଅଧୀନରେ 4ଟି ପଞ୍ଚାୟତର 29 ଖଣ୍ଡ ଗାଁ ରହିଥିବା ବେଳେ ସର୍ବାଧିକ ଧାନ ସଂଗ୍ରହ ସହ ଭଲ ବ୍ୟବସାୟ ହୋଇଥାଏ। ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଏହି ସମବାୟ ସମିତିକୁ ସମ୍ମାନିତ ମଧ୍ୟ କରୁଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଏହି ସମବାୟ ସମିତିକୁ ସମବାୟ ବିଭାଗ ଅଣଦେଖା କରୁଥିବାରୁ ଚାଷୀମାନେ ଅସନ୍ତୋଷ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି। ଏସ୍ଆର୍ସିଙ୍କ ଗାଇଡ୍ଲାଇନ୍ ଅନୁଯାୟୀ କଟକରେ ଦୁର୍ଗାପୂଜା ଭଳି ହେବ କାଳୀପୂଜା। ଏନେଇ ଆଜି ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିଛନ୍ତି ଡିସିପି ପ୍ରତୀକ ସିଂ। 11ଟି ଅସ୍ଥାୟୀ ପୋଖରୀରେ ହେବ ବିସର୍ଜନ। ପୂଜା ସମୟରେ 15 ପ୍ଲାଟୁନ୍ ପୁଲିସ୍ ଫୋର୍ସ ମୁତୟନ, ଏହା ସହ 50 ଅଫିସର ମୁତୟନ ହେବେ। ପୁଲିସ୍ ପାଟ୍ରୋଲିଂ ସହ ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ରହିବ ଏଡ୍ପୋଷ୍ଟ। ଦୀପାବଳିରେ ବାଣ ଫୁଟାଇବା ଉପରେ କଟକଣା ଲଗାଯାଇଛି। ସମସ୍ତ ଅଛି ବୁଲେଟିନ୍ କୁ ଏଠି ରଖୁଛୁ। ନମସ୍କାର।